जेते दिनर काश हेउ शीघ्र भल हेब। उपशम करिब घरोई उपचार। शीत पड़िला मात्रे थंडा काश हेबा गोटे साधारण समस्या। केबे काश शीघ्र भल होई जाए तो केबे ए काश सप्ताह सप्ताह धरि लागि रहे। एमिति काश हुए जे ना कथा कहि हुए ना सोई हुए। किंतु एभली किछि घरोई उपचार अछि जहा आपणाइले जेते दिनर काश हेउ पछे आ जेभली काश हेउ भल होई जिवो। आसंतु जानिबा किछि घरोई उपचार बाबतरे। काश दुईटी कारण होई पारे। पेट गरम हेले सुखिला काश हुए, थंडा हेले कफ जमी लहरा काश हुए। फल तंटी छिड़ी जाए रक्त भी बेले बेले पड़े। काश जो तंटी भी दरज हुई स्वर पड़ जाए। तेबे जदि आपणकर सुखिला काश हेउछि ताहले चिमुटे हळदी गुंड नियंतु। एहाकु कଳରେ जाकी रखी धीरे धीरे ढोकंतु। जेमिति किछि चॉकलेट बा अँळा जाकी तार रस को धीरे धीरे ढोकंती, सेई भली हळदीर रस को भी ढोकंतु।